Subscribe now Technicology and click the bell icon. Never miss an update. मेरा नाम अलेक्सा है। My name is Alexa. नाम तो सुना होगा। स्वागत है आपका तकनीकोलॉजी के एक और नए एपिसोड में। यहाँ मेरे पास है Amazon Echo इनपुट, जो आपके पुराने स्पीकर को स्मार्ट स्पीकर में कन्वर्ट करेगा और भी बहुत कुछ करेगा अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी यानी कि AI स्पीकर्स के दीवाने हैं। Amazon ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया इस छोटे से डिवाइस को। आज हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है, ये डिवाइस कैसा है, कैसे आपके स्पीकर्स को स्मार्ट बनाता है और कैसे आप इसको अपने साथ कैरी कर सकते हो। ये है इसका डिटेल बॉक्स। Amazon ने इसे बनाया है आपके पुराने स्पीकर को एक स्मार्ट स्पीकर बनाने के लिए। जैसा कि इस पे लिखा भी हुआ है, ब्रिंग एलेक्सा टू योर ऑन स्पीकर, यानी कि पुराने स्पीकर को स्मार्ट बनाइए। और देखते हैं इसमें क्या फंक्शन है। एलेक्सा तो होगा ही, ब्लूटूथ है इसमें, वाईफाई और इसमें है ऑडियो लाइन आउट। और आपको इसके लिए चाहिएगा एक सेपरेट स्पीकर। Amazon ने क्लियर कर दिया है कि आप इसको अपने पुराने स्पीकर पे लगा सकते हैं। और Amazon प्राइम म्यूजिक पे आप म्यूजिक सुन सकते हो, फ्लिप्स ह्यू, सावन, ESPN, आज तक, ओला और बहुत सारी एप्लीकेशन, बहुत सारी सर्विसेज आप इस डिवाइस के साथ यूज कर सकते हो। एक बार चारों तरफ से आपको मैं इस बॉक्स को घुमा के दिखा देता हूँ, कुछ रह ना जाए कि जो मैंने आपको ना दिखाया हो। जल्दी से ओपन करते हैं इसके बॉक्स को, देखते हैं इसके अंदर का कंटेंट और Echo इनपुट। काफी अच्छे से पैक किया गया है। ऊपर नीचे केबल, जो बीच वाला कंपार्टमेंट है उसमें रखा गया है Echo इनपुट को। इसको रखते हैं साइड पे, देखते हैं बाकी कंटेंट को। इसके साथ में क्या हमें मिल रहा है, कौन से केबल्स हैं, ये क्या है। सबसे पहले ये है माइक्रो USB केबल। ये इसको पावर अप करने के लिए काम आएगा। माइक्रो USB स्टैंडर्ड जो केबल होती है आपकी वही है। 3.5 mm केबल भी आपको साथ में मिल रही है अपने पुराने स्पीकर को इस डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए। कुछ पेपर्स साथ में दिए गए हैं आपकी हेल्प के लिए। यह है Echo इनपुट का मैनुअल। ये है कुछ कमांड्स जिनको आप ट्राई कर सकते हैं। और ये है साथ में आपके क्विक सेटअप गाइड, जिसको स्टेप वाइज आप पढ़ के इसको अपने पुराने स्पीकर से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। इसके बटन्स, इसके हार्डवेयर की, इसमें सब इंफॉर्मेशन दी गई है। इसको रखते हैं साइड पे, देखते हैं बॉक्स में और क्या बचा है। एक एडेप्टर, साथ में इसके एक पावर एडेप्टर जिससे आप इसको पावर देंगे। Amazon की खुद की ब्रांडिंग है इस एडेप्टर के ऊपर। छोटा सा कॉम्पैक्ट एडेप्टर है। इसकी आउटपुट अगर हम देखें तो वो है 5 वोल्ट 1 एम्पियर, जो कि एक स्टैंडर्ड मोबाइल का चार्जर होता है, वही इसकी आउटपुट है। डिवाइस की अगर हम बात करें तो बहुत ही छोटा सा डिवाइस है। ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है। नीचे एंटी स्लिपरी पैड दिया है ताकि स्लिप होके गिरे ना। पावर इनपुट के लिए माइक्रो USB जैक दिया गया है। साथ में आपका 3.5 mm जैक, जिससे कि आप अपने स्पीकर को कनेक्ट करेंगे। इसकी अगर मैं थिकनेस की बात करूं तो मेरी उंगली से भी पतला है। आप इसमें देख सकते हैं कि मेरी उंगली से ये कितना पतला है। पे 2 बटन दिए गए हैं। जो लेफ्ट साइड में बटन है वो एक्शन बटन है और राइट साइड में म्यूट बटन है। बीच में एक लाइट है। अगर मैं इसको साथ रखता हूं गूगल होम मिनी के, तो ये गूगल होम मिनी से बेहद पतला है और बहुत ही हल्का है।
गूगल होम की अगर इसके साथ बात की जाए तो गूगल होम का जो बेस है, ये गूगल होम के बेस जितना ही स्लिम है, बाकी तो आप देख सकते हैं इससे कितना छोटा है। इस पावर बैंक को मैं यूज करने वाला हूं एको इनपुट को ऑन करने के लिए। जो एको इनपुट को हम पावर देंगे वो इसी पावर बैंक से देंगे, और ठीक उसी तरह जैसे हम एक फोन को चार्ज करते हैं। एको इनपुट को मैं इस पावर बैंक से पावर इसलिए दे रहा हूं ताकि इसको हम एक पोर्टेबल डिवाइस बना सकें, इसको हम अपनी पॉकेट में कैरी कर सकें। पावर मिलते ही डिवाइस बूट होना शुरू हो गया है। जो इसके ऊपर एलईडी इंडिकेटर दिया गया है उसकी लाइट ऑन हो गई है। मेरे पास है ये JBL का स्पीकर जिसको मैंने इसके साथ पेयर कर रखा है, और दोनों डिवाइस को हम ऑन करते हैं, बूट अप होते हैं डिवाइस। तो उसके बाद हम इनको कुछ कमांड्स देके देखेंगे। एको इनपुट बोर्ड होके अब कमांड के लिए रेडी है, तो इसको देते हैं हम अभी कुछ कमांड्स। Alexa, what's your name? Are you trying to be like Jai from Sholay? But I'm no Basanti. मेरा नाम Alexa है। Alexa, what's the time? It's 3:11 p.m. Alexa, can you speak Hindi? No, but I am learning. अगर आप इस डिवाइस को स्पीकर्स के साथ नहीं यूज करना चाहते तो आप एक सिंपल सा हेडफोन लेके आप उसको भी कनेक्ट कर सकते हो। इसको अपने पॉकेट में रखिए और हेडफोन्स को अपने कानों में लगाइए और मजा लीजिए इस एलेक्सा का। ये पोर्टेबिलिटी रहेगी इसकी, एक पावर बैंक, एलेक्सा डिवाइस और आपका एक हेडफोन। इन तीनों से आप बन जाओगे स्मार्ट बॉय, और चलते फिरते कहीं भी, कॉलेज में, पार्क में, मार्केट में आप इसको यूज कर सकते हो। Alexa, what is Amazon Echo Input? The all-new Echo Input brings Alexa to your existing speaker. It connects to your speaker via 3.5mm audio cable or Bluetooth. When connected, just ask to play music, read the news, set a timer or check the weather, and Alexa will answer through your speaker. To learn more about it, visit www.amazon.in/echoinput. चलिए अब मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूं जिसमें मैंने इस डिवाइस को कनेक्ट किया OTG केबल के साथ, एक फोन के साथ, और उससे पावर दी, और इसके साथ मैंने लगाए ईयरफोन्स, और इसको मैं अपने साथ लेके गया जहां जहां भी मैं गया, वो चाहे मार्केट गया हो, जॉगिंग करने गया हो, अपने फ्रेंड्स से मिलने गया हो, और उससे वो सभी काम करवाए जो कि एक AI स्पीकर कर सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, जो भी आप इसके बारे में जानना चाहते हो, जो भी आपको अच्छा लगा हो। और दोस्तों, शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। इस वीडियो को आप जरूर शेयर करें और लाइक करें, कमेंट करें। थैंक यू। Subscribe now Technicology and never miss an updates.